members, we have 3 hours allotted for this bill. So we have to complete it today. Keeping that in mind, everybody should follow by and large time. 2 minutes this way, that way is understandable. Kumari Shailja. Thank you, sir, for giving me this opportunity. So, jaisa ki maniye Mantri ji ne kaha, Delhi ki jansankhya din pratidin badh rahi hai, aur pichle census ke mutabik kahan hum 20 lakh se 50 mein shuru hue the, pichle census ke mutabik 1.5 crore ke kareeb hamari yahan ki jansankhya badh chuki hai. Aur sir, ye din pratidin badhti hi ja rahi hai aur aage aane agle census tak nisandeh ye 2 crore tak pahunch jayegi. To sir, iska mool karan kya hai? Mool karan yahi hai ki migration, interstate migration badhti ja rahi hai aur pichle census ke mutabik desh mein second number par migration pehla Maharashtra hai, lekin second number par migration sabse zyada Delhi ki taraf ho rahi hai. Delhi mein log aa rahe hain. Sir, iske do mool karan hote hain. Ek distress migration, jo log dukhi hokar apne yahan koi dikkat hai unko, chahe caste system ki dikkat hai ya samajik koi bhi dikkat hai, koi prakritik aapda hai, uske karan aate hain. Aur dusra better opportunities ke liye ki yahan par bachchon ki padhai ho jayegi ya naukri milengi ya kisi bhi tarah se naukri ke liye is tarah se aate hain. To push factor aur pull factor hai jiske karan log Delhi ki aur sabse zyada aakrishit hote hain. Lekin sir, ye migration ek jo mool karan hai uske bare mein maniya mantri ji ne kuch abhi bataya nahi hai. Main ummeed karti hu ki apne jawab mein zarur batayenge, kyunki ye jab badhta hi jayega to hum piche ki planning karte reh jayenge hamesha, aur aage ke liye kya karenge uske bare mein bhi kuch plan hona chahiye ki Delhi mein jo aate hain to aapko planning karni padegi pure NCR ke liye. Delhi kab tak logon ko yahan par kab tak log aayenge, kitna, it is already bursting at the seams, and as you say forest cover bhi hai aur sab kuch bhi hai. तो उसकी प्लानिंग हम क्या कर रहे हैं? क्योंकि दिल्ली में आने से लोग रुकेंगे नहीं, आएंगे, लेकिन उनको हम कहाँ रखेंगे? उनके लिए प्लानिंग हमको पहले से करना चाहिए कि केवल हम ये सो कॉल्ड अनऑथराइज्ड अनधिकृत कॉलोनीज को रेगुलराइज ही हमेशा करते रहें, क्योंकि ये पहली बार नहीं हो रहा है कि रेगुलराइज किया जा रहा है. शुरू से लेकर 50 से लेकर आज तक हज़ारों हज़ारों कॉलोनीज पहले भी रेगुलराइज की गई हैं, लेकिन सर इन कॉलोनीज में रहता कौन है? सबसे गरीब लोग, सबसे गरीब लोग रहते हैं, दोज हुआ पुश्ड आउट ऑफ द फॉर्मल सिस्टम, जो मकान खरीद नहीं पाते, जो गांव से आते हैं या दूसरे शहर से आते हैं, सबसे गरीब लोग आते हैं. और वो कहाँ जाते हैं? जहाँ भी उन्हें जगह मिले अपने आप से वो कुछ नहीं कर पाते, ये हमें अच्छी तरह से समझना चाहिए. दे फॉल इन टू द हैंड्स ऑफ स्लम लॉर्ड्स, स्लम माफिया. उन जब तक वो नहीं होंगे इनको कहीं कोई एक कील भी नहीं गाड़ने देगा. तो ऐसा नहीं है कि वो आ गए हैं और आकर कहीं भी जहाँ उनका मन करता है वो अपना टेंट लगा लेते हैं या चार ईंट लगा कर अपना मकान बना लेते हैं, ऐसा कभी भी नहीं होता. तो ये एक बहुत बड़ा माफिया है जिसको आपको तोड़ना चाहिए और तोड़ना पड़ेगा, और उसके बारे में सरकार को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा. आज हम ओनरशिप की बात कर रहे हैं, गरीब लोगों की ओनरशिप की बात कर रहे हैं, लेकिन मेरे मन में सवाल यही आता है कि इनमें से जो डिज़र्विंग लोग हैं, और तकरीबन उनमें से ज़्यादा जो ये गरीब लोग यहाँ पर रहते हैं, इन इतनी अमानवीय स्थिति में हम रहते हैं. जब कभी मॉनसून में जाकर देखिए कैसे कैसे कितना कितना पानी वहाँ पर भरा रहता है, कैसी स्थिति में वो लोग रह रहे हैं. सबसे ज़्यादा ये लोग गरीब लोग एससी एसटी के लोग हैं जो ऐसी अमानवीय स्थिति में रहते हैं, और फिर समय समय पर हम कहते हैं कि इनका हम कुछ कर रहे हैं. तो ये ओनरशिप राइट्स जो हम देंगे, एंड दिस वॉज द फल्क्रम ऑफ
I may remind the Honorable Minister, this was the fulcrum of JNURM that we started. Jawaharlal Nehru Urban Renewal Mission, जब हमने शुरू किया था, उसमें हमने यही बात कही थी कि ownership rights होना चाहिए. Ownership rights के बिना नहीं होगा, लेकिन यहाँ पर दिल्ली, क्योंकि ये बिल दिल्ली के बारे में है, ownership rights किसको कहाँ कैसे जाएगी, इसके बारे में हमें सोचना पड़ेगा कि कौन असली लोग हैं, गरीब लोग हैं जिनके. सर टाइम कितना है? चार स्पीकर साहब, सर मैं पाँच सात मिनट लेकर खत्म करूंगी. नहीं, मैंने चार स्पीकर हैं कांग्रेस से, सर मैं जल्दी से 29 मिनट्स ओनली, मैं जल्दी से खत्म करूंगी. 6 और 7 मिनट्स एवरेज. सर मैं जल्दी से खत्म करूंगी. सर माननीय मंत्री जी ने कहा कि 2011 जो सूरज लैंप केस था वर्सेज हरियाणा स्टेट, उसके बारे में इन्होंने जिक्र किया कि उसको मद्देनज़र रखते हुए ये प्रॉपर्टी राइट्स देना चाहते हैं. इसलिए मैं रिमाइंड करवाना चाहती थी कि 2000 ये JNURM का भी हिस्सा था, और आपने आपको अच्छा नहीं लगता, लेकिन मैं फिर भी कहना चाहूँगी कि पिछले 5 साल में आप कर क्या रहे थे? अब जो एकदम आप ये कर रहे हैं इतना फास्ट ट्रैक पर, तो 5 साल में आपने क्यों नहीं किया? क्योंकि 5 साल उसके बाद भी रजिस्ट्रेशन चल रही थी, रजिस्ट्रियां हो रही थी. आपने सर इसमें बिल में 3 बार 2008 रेगुलेशन का जिक्र किया है, और उसी को मद्देनजर रखते हुए ये आगे बढ़ा है. तो सर मैं याद दिलाना चाहूंगी कि जब हमारी सरकार थी दिल्ली में तो काम बहुत हुए. आपने मेट्रो की भी बात की, उसी समय ये सारे दिल्ली के लिए फैसले लिए गए थे, चाहे मेट्रो की बात हो, सीएनजी फ्यूल्ड व्हीकल्स की बात हो, ये सारी पहल उस समय हुई थी और ये उस समय शुरू हुआ था. तो 2008 में जब हमारी सरकार थी यहाँ पर शीला जी की, उस समय हमने एमसीडी को लिखा था रेगुलराइजेशन के लिए, लेकिन एमसीडी उस समय बीजेपी की थी कि आप लेआउट प्लान क्लियर करके दीजिए. लेकिन बीजेपी वाली एमसीडीज ने ये कभी लेआउट प्लान क्लियर ही नहीं किया, और उसी समय ये फैसला लिया हमारी सरकार ने कि बेशक आप करें ना करें, लेकिन डेवलपमेंट हैज गॉट नथिंग टू डू विद रेगुलराइजेशन ऑफ द कॉलोनीज. तो उस समय से हमने कार्य शुरू किया डेवलपमेंट का इन अनिग्रित कॉलोनीज में, और 3,700 करोड़ रुपया. सर 2 मिनट खत्म करूंगा. हमारे समय में जब शीला जी थी, अजय माकन जी थे, तब ये सीएजी की रिपोर्ट कह रही है 3,700 करोड़ रुपया हमने खर्च किया था. तो सर उस समय बीजेपी अगर जाग रही होती, इनकी एमसीडी जाग रही होती, तो बहुत सा काम उस समय हो सकता था. सर ये 1731 कॉलोनीज की जो बात है, आप रेगुलेशन लेकर आए अक्टूबर के आखिर में, क्योंकि तब आपको ये लग रहा था कि चुनाव आप दिल्ली का हरियाणा के साथ करा देंगे, लेकिन ये तैयारी हुई नहीं. आप रेगुलेशन पहले ले आए और एक्ट अब बाद में लेकर आ रहे हैं. तब तैयारी नहीं हुई, चुनाव नहीं होना था, तो अब इसको आगे ले गए दिल्ली का चुनाव, अब आप आगे करना चाह रहे हैं अगले साल में. तो इसलिए अब ये फास्ट ट्रैक पर ये काम हो रहा है. सर ये कुछ नहीं है, ये केवल पॉलिटिकल स्टंट है, और पहले ही आपने होर्डिंग्स बड़ी बड़ी लगवा दी हैं सारी दिल्ली में, धन्यवाद प्रधानमंत्री जी, धन्यवाद ये वो करके, और अब आप एक्ट लेकर आ रहे हैं. रेगुलेशन पहले ले आए, ये कब होता है रेगुलेशन? उस समय 1 महीना पहले और 1 महीना बाद, अब आप एक्ट लाकर आप क्या दिखा रहे हैं? कुछ नहीं है सर, ये केवल पॉलिटिकल स्टंट, पॉलिटिकल ड्रामा है दिल्ली के चुनाव को मद्देनजर रखते हुए, और इसके अलावा ये कुछ नहीं है. बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू.